तोता और कबूतर अच्छे दोस्त थे। दोनों ने मिलकर एक आम का पौधा लगाया। कभी तोता पानी डालता, कभी कबूतर। धीरे धीरे पौधा बड़ा होकर पेड़ बन गया और उस पर मीठे मीठे आम उगने लगे। दोनों हर दिन साथ बैठकर आम खाते और बहुत खुश होते। एक दिन एक बड़ा गोरिल्ला आया और गुस्से में आकर पूरा पेड़ उखाड़कर फेंक दिया। जब तोता और कबूतर लौटे तो देखा कि उनका आम का पेड़ जमीन पर गिरा हुआ था। यह देखकर दोनों बहुत दुखी हुए और जोर जोर से रोने लगे, क्योंकि उनके प्यार और मेहनत का पेड़ अब नहीं रहा।